ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਆਨਲਾਈਨ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਪੰਜਾਬ ਕਲਾਸਿਸ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਮਸੀਕਿਊ ਦੀ ਕਲਾਸ ਹੈ ਉਹ ਸੈਕਿੰਡ ਕਲਾਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਤੇ ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮਸੀਕਿਊ ਹੈ ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸੋਲਰ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਸੈਕਿੰਡ ਕਲਾਸ ਹੈ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਜਾਂ ਦੱਖਣ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਸਥਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੋਨੀ ਦੂਰੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਤੇ ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਚੈਪਟਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਗਲੋਬ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਗਲੋਬ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਚੈਪਟਰ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਮੇਜਿਨਰੀ ਲਾਈਨ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਾਂ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੰਬਕਾਰ ਖਿੱਚੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਅਤੇ ਦਿਸ਼ਾਂਤਰ ਆਖਦੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਤੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਕੁਏਟਰ, ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ। ਇਹ ਲੇਟਵੀਂ ਲਾਈਨ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਦੀ ਪੈਰਲਰ ਕੀ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉੱਤਰ ਦੇ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਨੂੰ ਖਿੱਚੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਐਦਾਂ ਹੀ ਪੈਰਲਰ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਮਾਨ ਅੰਤਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਦੱਖਣ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਖਿੱਚੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਰੇਖਾ ਜਿਹੜੀ 23.5 ਡਿਗਰੀ ਉੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਂਸਰ ਜਾਂ ਕਰਕ ਰੇਖਾ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ 23.5 ਡਿਗਰੀ ਦੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਹੈ ਰੇਖਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਪਰੀਕੋਨ ਜਾਂ ਮਕਰ ਰੇਖਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਮਾਂਤਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੇਟਵੀਆਂ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼, ਲੈਟੀਟਿਊਡ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਾਰਥ ਪੋਲ, ਉੱਤਰੀ ਧਰੁਵ ਤੇ ਦੱਖਣੀ ਧਰੁਵ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਰੇਖਾ ਹੈ ਲੰਬਕਾਰ ਅਵਸਥਾ 'ਚ ਖਿੱਚੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਪੈਰਲਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਕੱਟਦੀਆਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਨੇ ਇਹ ਕੀ ਨੇ, ਇੱਕ ਸਰਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਚੱਕਰ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਰੇਖਾ ਪੈਰਲਰ ਖਿੱਚੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਹਿੰਦਾ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਜਾਂ ਦੱਖਣ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਸਥਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਨੀ ਦੂਰੀ ਨੂੰ ਕੀ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ 0 ਡਿਗਰੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ, ਇਹਦੀ ਪੈਰਲਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਰੇਖਾ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਅਕਸ਼ਾਂ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕੋਨੀ ਦੂਰੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਕੋਨੀ ਦੂਰੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਵਿਚਕਾਰ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਜਾਂ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਸੀ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੇਠ ਦਿੱਤਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਹਾਨ ਚੱਕਰ ਦੀ ਉਦਾਹਰਣ। ਹੁਣ ਮਹਾਨ ਚੱਕਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗ੍ਰੇਟ ਸਰਕਲ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਕੁਏਟਰ। ਇਕੁਏਟਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਚੱਕਰ ਉਹ ਮਹਾਨ ਚੱਕਰ ਬਣਦਾ, ਵੱਡਾ ਚੱਕਰ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ 0 ਡਿਗਰੀ ਲਾਈਨ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਲ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗ੍ਰੇਟ ਸਰਕਲ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਧਰੁਵਾਂ ਵੱਲ ਵੱਧਦੇ ਤਾਂ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਰੇਖਾਵਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਆਸ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਤੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਧਰੁਵਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਧਰੁਵਾਂ ਵੱਲ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇਕੁਏਟਰ ਤੋਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਪਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਧਰੁਵਾਂ ਵਾਲੀ ਸਾਈਡ ਨੂੰ, ਇੱਧਰ ਹੈ ਸਾਡਾ ਉੱਤਰੀ ਧਰੁਵ, ਇੱਧਰ ਹੈ ਸਾਡਾ ਦੱਖਣੀ ਧਰੁਵ। ਤਾਂ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਥਿਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਘਟਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੱਧਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਘਟਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਵੱਧਦਾ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਧਰੁਵਾਂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉੱਪਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਤੋਂ ਇਹ ਕੀ ਹੈ ਦੂਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਘਟਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਬੀ ਆਂਸਰ ਹੈ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਧਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਦੇਖੋ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ, ਕਰਕ ਰੇਖਾ, ਮਕਰ ਰੇਖਾ, ਆਰਕਟਿਕ ਸਰਕਲ, ਅੰਟਾਰਕਟਿਕ ਸਰਕਲ। ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੀ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਨੂੰ 0 ਡਿਗਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਕੁਏਟਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ। ਇਹਦੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕੀ ਹੈ 23.5 ਡਿਗਰੀ ਪੈਰਲਰ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਂਸਰ ਜਾਂ ਕਰਕ ਰੇਖਾ। ਤਾਂ 23.5 ਡਿਗਰੀ ਅਸੀਂ ਦੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਪੈਰਲਰ ਲਾਈਨ ਖਿੱਚੀ ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਕਰ ਰੇਖਾ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ, ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਪਰੀਕੋਨ।
इसे तरह 23.5 डिग्री तो अगे असी पैरलर एक लाइन है जी 66 डिग्री से खिंची, तो इनू असी की कहने इधर भी असी 66 डिग्री, इनू असी की कहने इनू असी की कहने आर्कटिक सर्कल, आर्कटिक सर्कल इनू असी की कहने अंटार्कटिक सर्कल, जिहड़ी दक्षण दे विच लाइन खिंची गई है इनू असी अंटार्कटिक सर्कल कहने, तो जिहड़े साडे उत्तर दे विच लाइन खिंची गई है उत्तरी अर्ध गोला दे विच खिंची गई है उहनू असी आर्कटिक सर्कल के नाम नाल जानते, इसे तरह जो उपर जोन बढ़ जाता है इनू असी नॉर्थ, इनू असी उत्तरी, इनू असी कहड़ा फ्रिड जोन जां असी शीत जां उत्तरी उत्तरी ध्रुव, तो इनू असी की कहने दक्षिणी ध्रुव वाला खेत्र कहते हैं, ठीक है जी 66 डिग्री तो बाद। इस तरह कहिंदा भूमध रेखा है जिहड़ी 0 डिग्री लाइन है, ये 0 डिग्री लाइन है, कर्क रेखा है जिहड़ी 23.5 डिग्री की है उत्तर च जिहड़ी लाइन उहनू असी की कहने कर्क रेखा के नाम जानते हैं, मकर रेखा कि 23.5 डिग्री दक्षण के बच्चे है जी साढ़े को, इस तरह आर्कटिक सर्कल है जोड़ा वो असी कि उत्तर देखते हैं तो 66 डिग्री से, अंटार्कटिक सर्कल है 66 डिग्री जोड़ा दक्षण से देखते हैं, तो यदा जोड़ा राइट आंसर बनेगा वो साढ़े को जी है बी ऑप्शन बनेगी, पहले का 0 डिग्री 3 फिर 4 तो इस तो बाद 5 1 2 ते जिहड़ा बी आंसर है साडा मैथ सही कर जूगा, तो इहदा जिहड़ा सही आंसर है वह साडे कोल बी हो जूगा। नैक्सट है धरती की सतह से 0 डिग्री अक्षां की दूरी हेठां दित्तियां विचों किसे बराबर, हुण देखो जिहड़ियां पैरलर लाइन खिंचीआं गईआं ने ना काल्पनिक जिहड़ियां इमेजनरी लाइन ने यह जिहड़ियां खिंचीआं गईआं ने एक अक्षां चों दूजे अक्षां दे विचकार जिहड़ी दूरी है वह जिहड़ी 1 डिग्री जिहड़ा अक्षांश है वह किहदे बराबर हुंदा है, वो 111 किलोमीटर के बराबर होंगे, एक याद रखना है तुसी 111 किलोमीटर के बराबर होंगे एक डिग्री, तो इस करके जिहड़ा बी आंसर है वह सही हो जू। नैक्सट है मकर रेखा जां 23.5 डिग्री दक्षणी अक्षांश चक्कर है जिहड़ा दक्षणी गोलार्ध है हेठ दित्तियां विचों किस विचों लंघदा, जिहड़ी ट्रॉपिक ऑफ कैपरीकॉन एक इन्हां विचों किन्हां दे विचों मतलब लंघदी है, किन्हां देशों के बिचों लंघती है, जिम्बाबे भारत ग्रीनलैंड जां मैलागासी, तो इहदा जिहड़ा राइट आंसर है वह साढ़े कोल मैलागासी दे विचों टच होके लंघती है, क्योंकि ग्रीनलैंड है जिहड़ा तुहानूं पता ही है उपर जिहड़ा नॉर्थ पोल वाली साइड रह जांदा यूरोप का देश, इस तरह ही जिहड़ा भारत है यह एशिया महाद्वीप च आउंदा है, ट्रॉपिक ऑफ कैपरीकॉन का कोई मतलब ही नहीं बनता, तो इस करके जिहड़ा सही आंसर है जिहड़ा वह मैलागासी हो। तो नैक्सट है जिहड़ा साढ़े कोल कहिंदा धरती नूं दो हिस्सों च वंडन वाली काल्पनिक रेखा नूं की कहा जाता है, तो जिहड़ी धरती है धरती नूं विचकार दो हिस्सों च वंडन वाली रेखा है जिहड़ी असीं पिछे भी पढ़ के आए हाँ कि 0 डिग्री, 0 डिग्री लाइन किहनूं आख्या जाता है इक्वेटर नूं आख्या जाता है, भूमध रेखा नूं आख्या जाता है, तो यह आंसर है जिहड़ा वह साढ़े कोल सही हो जू। नैक्सट है अक्षांश धरती की सतह से भूमध रेखा के उत्तर जां दक्षण वाल किसे बिंदु की कोनी दूरी जो कि धरती के केंद्र तो मापिया गया, भूमध रेखा तो मापिया गया, कर्क रेखा जां मकर रेखा तो मापिया गया जां कर्क तो मापिया गया, तो इहदा जिहड़ा राइट आंसर है साडे कोल उह आऊगा बी आंसर आऊगा, भूमध रेखा तो मापिया गया जिहड़ा उहनू असीं की कहिंदे आ जिहड़ा उत्तर जां दक्षण ते जिहड़ी कोनी दूरी हुंदी है उहनू असीं किहड़े नां नाल जाणदे आ लैटीट्यूड जां अक्षांश, लैटीट्यूड जां अक्षांश है जिहड़ी उहदी दूरी जिहड़ी मापी जांदी उह इक्वेटर तों जां उत्तर वाली साइड नूं जां थल्ले साउथ वाली साइड नूं दक्षण वाली साइड नूं मापिया जांदा। नैक्सट साडे कोल कहिंदा दो ध्रुवां नूं जोड़न वाली अते भूमध रेखा नूं समकोणां ते कट्टण वाली काल्पनिक रेखा नूं असीं की कहिंदे, तां दो ध्रुवां नूं जोड़न वाली जिहड़ी काल्पनिक रेखा है उहनूं असीं की आखदे आं, तां देखो नॉर्थ पोल असीं पिछे पढ़ के आए हैं यह साडा नॉर्थ पोल उत्तरी ध्रुव ते दक्षिणी ध्रुव, इन्हां नूं जिहड़ी जोड़न वाली लाइन है जिहड़ी इस तरह लंबकर लाइनां खिंचीआं गईआं, तां उत्तरी ते दक्षिणी ध्रुव नूं जोड़न वाली किहड़ी रेखा है उहनूं असीं की कहिंदे आ लोंगीट्यूड कहिंदे आ लंबकार जां दिशांतर जां दिशांतर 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 के नाम जानते हैं
ਤਾਂ ਬੀ ਆਨਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਦੂਰੀ ਨੂੰ ਹੇਠ ਦਿੱਤੇ ਨਾਮਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਲੰਬਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਖਿੱਚੇ ਗਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਦੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਟਰਮ ਵਰਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਅਸਲ 'ਚ ਉਹ ਟਰਮ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਗੌਰੇ, ਗੌਰੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ GORE, ਗੌਰੇ ਗੌਰੇ ਟਰਮ ਹੈ, ਗੌਰੇ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਰੇਖਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਦੂਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ? ਗੌਰੇ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਬੀ ਆਨਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਜੂ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਇੱਕ ਲੰਬਕਾਰ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਲੰਬਕਾਰ ਵਿਚਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਂ ਅੰਤਰਾਲ ਕੀ ਹੈ? ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੇ ਨਾ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਨੌਰਥ ਨੂੰ ਸਾਊਥ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਿੱਚੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਧਰ ਵੀ, ਤੇ ਪੂਰਾ ਕੀ ਇੱਕ ਸਰਕਲ ਹੈ। ਤਾਂ ਟੋਟਲ ਧਰਤੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਧਰਤੀ ਆਪਣੀ ਧੁਰੀ ਦੁਆਲੇ ਇੱਕ ਚੱਕਰ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਪੂਰਾ ਕਰਦੀ ਹੈ? 24 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ, 24 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ। ਤਾਂ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨਾ, ਇਹ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਨੇ? 180 ਇੱਧਰ ਨੇ, 180 ਇੱਧਰ ਨੇ, ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਨੇ ਮਤਲਬ। ਤਾਂ ਟੋਟਲ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ? 360 ਹੋ ਗਈ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀਆਂ 360 ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ 24 ਨਾਲ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਨਿਕਲ ਤੇ ਆਊਗਾ? ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 1 ਆਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 15 ਡਿਗਰੀ ਆਊ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ 15 ਡਿਗਰੀ ਨੂੰ ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 60 ਮਿੰਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 4 ਡਿਗਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਲੰਬਕਾਰ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਲੰਬਕਾਰ ਵਿਚਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਹੈ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਆਊਗਾ? 4 ਮਿੰਟ ਦਾ ਆਊਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਆਊਗਾ? 4 ਮਿੰਟ ਦਾ ਆਊਗਾ ਲੰਬਕਾਰ, ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਅੰਤਰਾਲ ਹੈ ਇੱਕ ਲੰਬਕਾਰ ਅਤੇ ਦੂਜੇ ਲੰਬਕਾਰ ਵਿਚਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ 4 ਮਿੰਟ ਆਊਗਾ। 1 ਡਿਗਰੀ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਊਗਾ? 4 ਮਿੰਟ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਊਗਾ। 1 ਘੰਟਾ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਾ ਆਵਰ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਊਗਾ? 15 ਡਿਗਰੀ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਊਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਰੇਖਾ ਜਿਸ 'ਤੇ ਦਿਨ ਅਤੇ ਰਾਤ ਦੀ ਮਿਆਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਦਿਨ ਅਤੇ ਰਾਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਆਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਉਹ ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦਾ, ਦਿਨ ਅਤੇ ਰਾਤ 'ਚ ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬਰਾਬਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਿਨ ਅਤੇ ਰਾਤ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕਿੱਥੇ ਹੋਊਗਾ? ਉਹ ਇਕਵੇਟਰ 'ਤੇ ਹੋਊਗਾ, ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ 'ਤੇ ਹੋਊਗਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਆਨਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਾਪਮਾਨ। ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਾਪਮਾਨ ਜਿੱਥੇ ਸੂਰਜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 90 ਡਿਗਰੀ 'ਤੇ ਸੂਰਜ ਦੀਆਂ ਕਿਰਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਪੈਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਤਾਪਮਾਨ ਹੈ ਉੱਥੇ ਵੱਧ ਹੋਊਗਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਨਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤਾਪਮਾਨ ਵੱਧ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤਾਪਮਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਹੇਠ ਦਿੱਤੇ ਕਥਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ? ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਸੰਖਿਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ 180 ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਗ੍ਰੀਨਵਿਚ ਰੇਖਾ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਥਾਨ ਦੀ ਕੋਨੀ ਦੂਰੀ ਨੂੰ ਸਥਾਨ ਦੀ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਦੂਰੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ 'ਤੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਤੇ ਧਰੁਵਾਂ 'ਤੇ 0 ਹੈ। ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ 'ਤੇ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਦੂਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 111.3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ, ਇਹ ਵੀ ਸਹੀ ਹੈ। ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਦੂਰੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ 'ਤੇ ਵੱਧ ਅਤੇ ਧਰੁਵਾਂ 'ਤੇ 0 ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਗ੍ਰੀਨਵਿਚ ਵਿੱਚ ਰੇਖਾ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਥਾਨ ਦੀ ਕੋਨੀ ਦੂਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਹੈ ਲੰਬਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਲੌਂਗੀਟਿਊਡ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਸਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ GMT ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਜ਼ੋਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਗ੍ਰੀਨਵਿਚ ਲੰਡਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਰੇਖਾ ਜਿਹੜੀ ਲੰਬਕਾਰ ਉੱਥੋਂ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹੈ ਟਾਈਮ ਨਿਰਧਾਰਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, 0 ਡਿਗਰੀ ਲਾਈਨ ਖਿੱਚੀ ਗਈ ਗ੍ਰੀਨਵਿਚ ਲਾਈਨ। ਤਾਂ ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਲੰਬਕਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਸਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਸੰਖਿਆ 180 ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਹੈ? ਇਹ 180 ਨਹੀਂ, ਇਹ 360 ਹੈ। ਕਿੰਨੀ ਹੈ? 360 ਹੈ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਨਸਰ ਹੈ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਹੋ ਜੂਗਾ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਗਲਤ ਹੀ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਹੇਠ ਲਿਖਿਆਂ 'ਚੋਂ ਕਥਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ ਹੈ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਹੋ ਜੂ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੇਠ ਦਿੱਤੇ ਕਥਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ ਹੈ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਰੋਂਗ ਦੱਸਣਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਰੇਖਾਵਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਦੂਰੀ ਅੰਸ਼ਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ
असी भूमध रेखा तो ध्रुवों वल वधदे हां। प्राइम मैरिडियन तो किसी भी स्थान की कोनी दूरी नूं उस स्थान की अक्षांश रेखा कहा जाता है। भूमध रेखा एक महान चक्कर है, तो सारिया लंबकार रेखावां ने जिहड़ियां ने वह की ने महान चक्कर हैं। तो इहदा जिहड़ा राइट आंसर है वह साडे कोल है जिहड़ा जिहड़ा बी है वह गलत होगा, क्योंकि प्राइम मैरिडियन तो किसी भी स्थान की कोनी दूरी नूं असीं की कहिंदे आ लोंगीट्यूड कहिंदे आ, दिशांतर कहिंदे आ, लंबकार कहिंदे आ, ना कि असीं अक्षांश लैटीट्यूड जां फिर विस्तार नूं कहिंदे। तो इस करके जिहड़ा बी है वह गलत हो जूगा साडे। बाकी तीनों के तीनों स्टेटमेंट साडे कोल सही ने, उन्हां साडे कोल गलत पुछिया सीगा रोंग। तो जिहड़ा बी है प्राइम मैरिडियन तो प्राइम मैरिडियन जिहड़ी ग्रीन विच लाइन है ग्रीन विच लंडन तो खिंची गई है वो जी स्थान की कोनी दूरी में असं की है लोंगीट्यूड कहने पिछले क्वेश्चन से भी असं पढ़ के आए थे। तो इस करके जरा बी आंसर है उस हो जाएगा। तो नैक्सट है साढ़े को दो अक्षांश रेखावान विचकार दूरी लगभग किन्नी है, तो असं पिछले भी क्वेश्चन करके आए हैं वो लगभग है जी 111 किलोमीटर जोड़ा सी आंसर है वो साढ़े को ध्यान रखना तुम मील मील किलोमीटर तो 111 किलोमीटर तो सी आंसर है जोड़ा वह सही हो जाएगा। नैक्सट है 0 डिग्री लंबकार की अधिकतम दूरी कितने होगी, तो जोड़ा 0 डिग्री लंबकार तो वो कहना जी तो वह जी दूरी वह कितने होगी, तो वो भूमध रेखा से इक्वेटर के उपर तो वी वो दूरी होगी। तो इस करके 1 डिग्री लंबकार की अधिकतम दूरी है जी कि होगी भूमध रेखा के उपर इक्वेटर के उपर होगी। तो टोटल है जी लोंगीट्यूड है कहता लंबकार की जी गिनती है दिशांतर की टोटल गिनती किन्नी है, तो लोंगीट्यूड की जी टोटल गिनती है वह साढ़े को 360 है। लोंगीट्यूड की किन्नी गिनती है 360 है। नैक्सट है साढ़े को भूमध रेखा दे समांतर काल्पनिक रेखावां नूं की कहा जाता है, तो जिहड़ियां भूमध रेखा दे कहिंदा जिहड़ियां समांतर जिहड़ियां लाइन खिंचीआं गईआं बिल्कुल भूमध रेखा दे तरह, तो जिहड़ियां समांतर रेखावां खिंचीआं गईआं ने इन्हां नूं असीं की कहिंदे जिहड़ियां लेटवीआं ने इन्हां नूं असीं की कहिंदे आ लैटीट्यूड कहिंदे आ, जिन्हां नूं असीं अक्षांश पंजाबी दे विच आखदे आ अक्षांश दे नाल नाल जाणिआ जांदा है, तो इन्हां नूं असीं विस्तार लाइन भी कहिंदे आ। तां ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਜੂ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤਰੀ ਧਰੂਵ ਅਤੇ ਦੱਖਣੀ ਧਰੂਵ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਰੇਖਾ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾ ਜਾਂ ਲੋਂਗੀਟਿਊਡ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਲੋਂਗੀਟਿਊਡ ਜਾਂ ਦਿਸ਼ਾਂਤਰ ਜਾਂ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾ, ਤਾਂ ਉੱਤਰੀ ਤੇ ਦੱਖਣੀ ਧਰੂਵ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਵਾਲੀ ਰੇਖਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਲੰਬਕਾਰ ਰੇਖਾ ਜਾਂ ਲੋਂਗੀਟਿਊਡ रेखा के नाम नाल भी जानते हैं। तो नैक्सट है साढ़े को प्राइम मैरिडियन किस थान तो लंघता है, हूँ जोड़ा प्राइम मैरिडियन है ग्रीन विच लाइन ग्रीन विच जगह है लंडन के अंदर इतों जी लाइन खिंची गई है तो उन्होंने असं प्राइम मैरिडियन के नाम भी जानते हैं। तो ये कितों लंघता ग्रीन विच, ग्रीन विच तो लंघता, तो ये आंसर है जोड़ा वो साढ़े को सही हो जू। ग्रीन विच विच लाइन का मतलब की, हुण ग्रीन विच लाइन का मतलब कि जिवें असी लैटीट्यूड सेंटर 0 डिग्री जिहड़ा लैटीट्यूड है उहनूं असी किहड़े नाम नाल जांदे इक्वेटर जां भूमध रेखा दे नाम नाल जांदे, इक्वेटर जां भूमध रेखा दे नाम नाल जांदे आ जिहड़े साडे लैटीट्यूड 0 डिग्री लैटीट्यूड है। तो इसे तरह 0 डिग्री जिहड़ा लोंगीट्यूड है उहनूं असी की कहिंदे आ, उहनूं असी 0 डिग्री लोंगीट्यूड का मतलब है ग्रीन विच लाइन का मतलब है 0 डिग्री लोंगीट्यूड। ग्रीन विच एक जगह का नाम है जिथों ये कि लोंगीट्यूड में थले खिंचया गया लाइन है काल्पनिक रेखा को मनिया गया 0 डिग्री ग्रीन विच, ग्रीन विच का मतलब है 0 डिग्री लोंगीट्यूड, 0 डिग्री लोंगीट्यूड का बी आंसर है जोड़ा वो सही हो जाएगा। धरती एक घंटे किन्ने लंबकार घूमती है, धरती है जी वो एक घंटे के बच्च कि 24 घंटे के सर्कल पूरा होंगे अपनी धुरी दुआले, तो टोटल 360 लोंगीट्यूड ने, तो जो असी डिवाइड करते हैं तो एक घंटे के कि निकल के आता है साढ़े को 15 डिग्री, तो बी आंसर है जोड़ा वो साढ़े को सही हो जूगा 15 डिग्री। इस तो अगे दक्षणी ध्रुव का अक्षांश, हूँ दक्षणी ध्रुव का लैटीट्यूड कि
दक्षिणी ध्रुव ये 0 डिग्री लाइन है जिन्हों असं की कहने इक्वेटर के नाँ नाल जानते हैं, भूमध रेखा के नाँ नाल भी जानते हैं। हुण इहदे पैरलर जिहड़ियां रेखा खिंचियां गईयां इन्हां नूं असीं की आखदे हैं, उत्तर वाली साइड नूं उत्तरी गोलार्ध नूं, इसे तरह दक्षिणी गोलार्ध दे विच तां इहदे पैरलल 90 रेखावां इधर नूं खिंचियां गईयां, 90 रेखावां इधर नूं ने, 90 ही उपर नूं ने, तां एक 0 डिग्री वाली हो गई। टोटल किन्नी हो गई? 181। 181 की ने लैटीट्यूड ने, लैटीट्यूड अक्षांश ने, अक्षांशां की गिनती जेकर कोई पूछता है तो वह जिहड़े टोटल ने वह 181। तो जे कोई तुहाडे कोलो लैटीट्यूड लाइन की गिनती पूछता है, दो डिफरेंट चीज़ा ने लैटीट्यूड लाइन जां अक्षांश रेखावां, अक्षांश रेखावां। हुण देखो एक रेखा तां ए साउथ पोल आ गया, दक्षिणी ध्रुव आ गया, तो ये किहड़ा आ गया उत्तरी ध्रुव आ गया। ये रेखा इहनूं असीं लाइन नहीं मन्नांगे, ये तो एक पॉइंट ने दोनों, तो यह दो माइनस कर देंगे तो साढ़े को किनिया रह जाएगियां जिहड़ियां अक्षांश जिहड़ियां लाइन ने रेखावां की गिनती है जिहड़ी वह किन्नी रह जूगी, 179 189 रेखावां रह जाएगी। जो थोड़े तो कोई लाइटीट्यूड की संख्या पूछता है तो टोटल 90 उत्तरी उत्तर के बेच ने, 90 दक्षण के बेच ने, एक इक्वेटर ने, 181 हो गई। तो जड़िया लैटीट्यूड लाइन की जो कोई गल करता है दो पॉइंट ने दक्षण के बेच भी तो उत्तर के बेच भी, एक कोई पूरी रेखा तो नहीं बनी, तो इस करके जड़िया ने 189 ने जड़िया रेखावं लैटीट्यूड लाइन रह जाएंगे। तो जड़िया ने दक्षणी ध्रुव का अक्षांश की है वह 90 डिग्री, दक्षिणी ध्रुव का जोड़ा अक्षांश कि होगा 90 डिग्री होगा। इस करके सी आंसर है जोड़ा वो साढ़े को सही हो जाएगा। इस तो अगे आता है भूमध रेखा हेठ लिखले देशों के बिचों केड़े देशों का समूह है जितों क्रॉस करके लंघती है? ब्राजील, जैम्बिया, मलेशिया, कोलंबिया, कीनिया, इंडोनेशिया, या फिर ब्राजील, सुडान, या मलेशिया, वेनजुएला, इथोपिया, जां इंडोनेशिया। तो इहदा जिहड़ा सही आंसर है साडे कोल ओह होगा बी आंसर होगा, कोलंबिया दे विचों भी लंघदी है भूमध रेखा, कीनिया विचों भी लंघदी है, इंडोनेशिया दे विचों भी लंघदी है। तो जिहड़ा ये जिहड़ा समूह है ये जिहड़ा साडे कोल राइट आंसर है जिहड़ा वह बी हो जूगा। नैक्सट है देशांतर दूरी 1 घंटे के समय के अंतराल के बराबर है, तो 1 घंटे के लोंगीट्यूड है जिहड़ा डिस्टेंस वो किन्ना होगा? तो वह होगा 15 डिग्री। ये आंसर है जिहड़ा वो साढ़े को सही हो जूगा 15 डिग्री। इस तो बाद साढ़े को कर्क रेखा कितने नहीं लंघती? हुण देखो जिहड़ी कर्क रेखा है जिहड़ियां खास तौर पर जिहड़ियां साढ़ियां 3 ये लाइन ने धरती के उपर जिहदे चो अक्सर क्वेश्चन बन के आउंदा है, ये 0 डिग्री लाइन है जिन्हों असी भूमध रेखा आखते हैं, भूमध रेखा इक्वेटर, इसे ये पैरलर 23 डिग्री तक लाइन खिंची गई जिन्हों असी की कहने कर्क रेखा या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, 23 डिग्री से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन या मकर रेखा के नाम जा, यह 3 रेखावां ने, यह किसी ना किसी देश को टच करके भी लंघ दियां ने, किन्ने देशों को टच करके लंघ दियां ने, भारत के अंदर केड़ी रेखा लंघती है, किन्नियां स्टेटां दे विचों लंघती है, केड़ी रिवर केड़ी रेखा नूं 2 बार कटदी है, इस तरह के अक्सर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन सानूं देखने को मिलते हैं। हुण जिहड़े ने जिवें इक्वेटर है जां कर्क रेखा जां मकर रेखा, हुण जिहड़े देश ने किन्ने देशों के विचों होकर लंघदी है? जे तां तुसीं हाई लैवल का एग्जाम PCS वगैरह जां UPSC का एग्जाम देण जांदे हो प्री, तां उहदे अंदर अक्सर इहो जिहा क्वेश्चन पूछ लिया जांदा क्योंकि ये जी भूमध रेखा लग 16 देशों च लंघती है, कर्क रेखा 13 च लंघती है, कैपरिकॉन 10 देशों की, तो सारे की ने
याद करने पैण। दूसरा केड़ी रिवर इन्हों दो बार टच करती है, ये भी फैक्ट एक निकल के आता जो तुम हाई लैवल का एग्जाम देते हो, जिम्मे मास्टर केडर ज्योग्राफी जिन्होंने देना वो दे अंदर भी यह पढ़ने की जरूरत होंगी। तो यह सू तिना रेखावान ने जड़िया लैटीट्यूड लोंगीट्यूड के अंदर, यह सू तीन जड़िया देखने अक्सर इनों हाई एग्जाम के अंदर जरा ने हाई लैवल का जोड़ा एग्जाम है पीसीएस यूपीएस जो असं इन्हें प्री बारे गल करते हैं तो ये अक्सर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ देखने मिलता है सानू कि इन्हों हेठ लिखियों विचों केड़ी रेखा है जिहड़ी ये देश को टच नहीं करती, जो किन्ने देशों टच करके लंघती है, जहड़ा देश यदा पार्ट नहीं है। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर सानू पिछले पीसीएस वगैरह एग्जाम के अंदर देखने मिले ने। तो इस तरह कहिंदा कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ जिहड़ी है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है जिहड़ी कर्क रेखा है वह कित्थे नहीं लंघदी। हुण देखो ये चीज़ ध्यान नाल पढ़नी है तुसीं कित्थे नहीं लंघदी पुछया गया। तो इहदे विच देखो उन्होंने म्यांमार ऑप्शन दिता ए, बी दिता जिहड़ा चीन है बी ऑप्शन, तो जिहड़ा सी ऑप्शन है बंगलादेश है, तो डी ऑप्शन है जिहड़ा नेपाल। हुण सब तो पहला जिहड़ी कर्क रेखा है वह किन्ने जिहड़ा देशों के विचों हो के लंघदी, सब तो पहला जिहड़ी कर्क रेखा है वह किन्ने देशों के विचों हो के लंघदी है। ये साढ़े कोल जिहड़ा पूरा चार्ट है कि जिहड़ी कर्क रेखा वह किन्ने देशों के विचों होकर लंघदी है, जिहदे विच असीं मैक्सीको देखते हैं, मोरिटियाना देखते हैं, माली देखते हैं, इस तरह साढ़े कोल नाइजर है, सऊदी अरब है, उमान है, बंगलादेश है, म्यांमार है। देखो ऑप्शन के विच वी सीगा म्यांमार, ताइवान है, चाइना है, इंडिया है, इजिप्ट है, लीबिया है, अलजीरिया है, वैस्टर्न सारा है, तो बहामोस है, तो मैक्सीको है। तो इन देशों के विचों है जिहड़ी वो की है जिहड़ी है कर्क रेखा जिहड़ी ट्रॉपिक ऑफ जिहड़ी है कैंसर है वह होके लंघदी। तो जिहड़ी कर्क रेखा है वह इन देशों के विचों होके लंघदी है, किन्ने देशों विचों होके लंघदी है, 16 देशों के विचों होके लंघदी। तो पिछे जिहड़ा तुसीं देखो इहदे चों कर्क रेखा कित्थों नहीं लंघदी, हुण देखो म्यांमार सीगा, म्यांमार चों लंघदी है, चाइना चों लंघदी है, बंगलादेश चों लंघदी है, पर नेपाल दे विचों नहीं लंघदी। इस करके जिहड़ा डी आंसर है वह गलत हो गया। तो इहदा डी आंसर है जिहड़ा नेपाल वह है जिहड़ा गलत हो गया। तो सैकिंड जिहड़ा कर्क रेखा दे विच जिहड़ा इफेक्ट याद रखने वाला वह भारत दे करदा है। वह भारत दे जो असं मैप में देखते हैं तो भारत के विचों है जी कर्क रेखा लंघती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर लंघती है। तो किनिया स्टेटा के विचों होकर लंघती है भारत के अंदर, 8 स्टेटा के विचों होकर लंघती है। जे असी वैसट तो ईस्ट वाले साइड गल कर लीए तो वैसट वाली साइड तो सब तो पहला साढ़े को गुजरात के विचों होकर लंघती है, उस तो बाद राजस्थान के विचों होकर लंघती है, इस तो बाद साढ़े को जरा मध्य प्रदेश के विचों होकर लंघती है, तो मध्य प्रदेश तो बाद जो साढ़े को वो झारखंड के विचों होकर लंघती है, फिर साढ़े को छत्तीसगढ़ आ जाता है, छत्तीसगढ़ चो होकर लंघती है, फिर साढ़े को अगे आ वैसट बंगाल च होकर लंघती है, फिर साढ़े को मिजोरम के विचों होकर लंघती है, तो नाल दी नाल साढ़े को लास्ट है जी स्टेट त्रिपुरा, त्रिपुरा के विचों होकर लंघती है। तो टोटल है जड़िया साढ़े को 8 स्टेटा के विचों भारत दियां 8 स्टेटा जी टच करती है वो कि रेखा करती है कर्क रेखा करती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कर। ठीक है जी, तो यह भारत दिड़ी 8 स्टेटा ने यह तुम याद रखनी है। तो दूजा फै जो साढ़े को फैक्ट दूजा क्वेश्चन निकल के आता है वो ये है कि जी कर्क रेखा है जी भारत ट्रॉपिक ऑफ कैंसर लंघती है कर्क रेखा लंघती है इनू केड़ी नदी है भारत की केड़ी रिवर है जी इनू दो बार टच करती है दो बार कट करती है, मतलब कर्क रेखा जो भारत के लंघ रही है कर्क रेखा है तो कर्क रेखा जी दो बार जी कट करती है वह केड़ी रिवर है, तो वह रिवर है माही रिवर। ये भी एग्जाम के अंदर क्वेश्चन ज़्यादातर देखने को मिलता है सानू जी माही नदी है वह जी कर्क रेखा दो बार कटती है जी भारत के विचों कर्क रेखा लंघती है, तो कर्क रेखा होगी। तो इस तो बाद साढ़े को जिहड़ा नैक्सट क्वेश्चन है कहिंदा नक्शे से स्थित अक्षांश और लंबकार रेखावां बारे हेठ दिते कथनां चों किहड़ा सही, दोवें ने जिहड़े समानांतर रेखावां ने दोवें एक दूजे नूं लंबवत कटदे ने, दोवें ध्रुव ते मिलदे ने, दोवें भूमध रेखा ते मिलदे ने। तां जिहड़ा साढ़े कोल इहदा सही आंसर होगा
वह बी होगा दोवें एक दूजे लंबवत कट दे अक्षांश से लंबकार रखाव लोंगीट्यूड से लैटीट्यूड जड़े ने वह कटते नहीं वो एक दूजे कटते नहीं तो इस करके जोड़ा बी है वो जोड़ा साढ़े को अक्षांश से लंबकार रखाव बारे हेठ दित्यों के सच है। हुण देखो साडे कोल जिहड़ा लैटीट्यूड लेटवियां ने इस तरह लोंगीट्यूड ने यह किते ना किते लंबवत तरीके कटते हैं जिहड़ा कि अटलांटिक महासागर के अंदर एक जगह है जिन्हों असी नल आईलैंड अजकल विज्ञानी कहते हैं जिन्हों असी नट के नाम नाल जानते हैं नैट कहने जिन्हों असी नैट कहने तो इस तरह जिहड़ा इन्हां विचों कहिंदा सच है बी सच है दोवें समांतर रखावां ने बिल्कुल नहीं ये समांतर रखावां होंदियां ने यह तो एक पॉइंट पर जाके रुक जांदियां ने ना तो लैट लोंगीट्यूड तो नाल दे नाल दोवें ध्रुवों से मिलते हैं जरूरी नहीं ध्रुवों से मिलने ये लंबकार तो मिलदिया ने ध्रुवों से कितों ये इक्वेटर इतों लंघ कितने ध्रुवों से मिलने तो इस करके दोवें भूमध रेखा से मिलते हैं भूमध रेखा में भी नहीं मिलते तो कितने जाके मिलते हैं इतने जाके मिलते हैं अटलांटिक महासागर के अंदर जो असं लंबवार खिंच रहे होंगे तो नैक्स है साढ़े को इतने दिन रात बराबर होंगे ने असं पिछे भी पढ़ के आए हैं जोड़ा है भूमद रेखा के उपर है जोड़ा वो दिन से रात ने जोड़े जो डिस्टेंस है वह बराबर होंगे सी ऑप्शन है जोड़ा वो सही हो हेठ दिते शहरों के शहर भूमद रेखा के सब तो नेड़े हूँ जो असी लैटीट्यूड लोंगीट्यूड जो असी ध्यान दे पढ़ लें तो लैटीट्यूड तो लोंगीट्यूड सानू की दसते हैं किसी भी जगह की सानू लोकेशन बारे दसते हैं नाल दी नाल सानू क्लाइमेट बारे भी दसते हैं नाल दी नाल सानू डिस्टेंस भी पता चलता है कि केड़े देश का किन्ना डिस्टेंस है। इस तरह कहिंदा जिहड़ा भूमद रेखा दे सब तो नेड़े जिहड़ा लैटीट्यूड नेड़े होगा जिहड़ा लैटीट्यूड वाइज दूर होगा उहदी दूरी ज़्यादा निकल जूगी जिहड़ा नेड़े होगा डिग्री वाइज उहदी दूरी घट होगी 111 नाल मल्टीमल करके असी उस शहर का जिहड़ा लैटीट्यूड जे सानू किसी भी शहर का पता है लैटीट्यूड उहदी लोकेशन पता है लैटीट्यूड ते लोंगीट्यूड लोकेशन पता है तो असी उहदी जिहड़ी डिफरेंस दूरी है जिहड़ा डिस्टेंस है वो कढ सकते हैं। तो इन्हों कहता हेठ दिते शहरों के शहर है जोड़ा वो भूमध रेखा के सब तो नेड़े है तो यदा जोड़ा सही आंसर है साढ़े को डी आंसर है भूमध रेखा के सब तो नेड़े जोड़ा वो सिंगापुर है जकार्ता कोलंबो मनीला जो सिंगापुर तो जोड़ा सही आंसर है वो सिंगापुर है क्योंकि लैटीट्यूड के हिसाब न जो है सिंगापुर सही आंसर बन तो डी ऑप्शन है जोड़ा वो सही हो जाएगा। नैक्सट है साढ़े को कहता हेठ दिते देशों पर गौर करो जिदे कहता ट्रॉपिक ऑफ कैप्रीकॉन मकर रेखा किन्ना देशों के बिचों लंघती है आस्ट्रेलिया नामबिया चिली या ब्राज़ील आस्ट्रेलिया नामबिया चिली या फिर ब्राज़ील तो इन्हों बिचों किन्ना बिचों कहता है ट्रॉपिक ऑफ जी है कैप्रीकॉन लंघती है तो जी साढ़े दखण के जी रेखा खिंची गई है 23.5 डिग्री इक्वेटर के समान अंतर जी 23.5 डिग्री से दखण के रेखा खिंची गई इनू असं की कहने ट्रॉपिक ऑफ कैप्रीकॉन जां मकर रेखा के नाल जानते हैं मकर रेखा तो यह जी दखनी गोलार्ध के 23.5 डिग्री पैरलर भूमध रेखा से खिंची गई तो इनू असं की कहने मकर रेखा के नाल जानते हैं तो यह किन्ने देशों में होकर लंघनी है टोटल 10 देशों के होकर लंघनी तो आस्ट्रेलिया नामबिया चिली ब्राज़ील चारों देश ने जड़े चारों के होकर लंघती है इस करके डी ऑप्शन है जोड़ा सही हो जूगा। हूँ असी देश देखते हैं ये कोल 10 देश ने जिद पैरागुए चिली है अर्जेंटीना है नामबिया है ब्राज़ील है साउथ अफ्रीका है मुजम्बकियो है आस्ट्रेलिया है मैडागास्कर है बोस्टवान है ये साढ़े को 10 देश ने यह भी तुम याद रखने कि मकर रेखा जी है वह किन देशों टच करके लंघती है तो यह साढ़े को 10 देश ने नाल दी नाल एक होर फैक्ट याद रखना है कि जी मकर रेखा जी दो बार कट्टन वाली और जी नदी है वह कि है लिपोम्पो लिपोम्पो रिवर है जी वो जी है मकर रेखा की है दो बार कटती है जी मकर रेखा दो बार कट्टन वाली जी नदी है वह कि है लिपोम्पो रिवर तो जी मकर रेखा है वह टोटल 10 देशों के होकर लंघती है ये देश भी तुम याद रख लें।
ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਹੇਠ ਦਿੱਤੇ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਏ ਆਪਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕੀਨੀਆ, ਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਕਸੀਕੋ, ਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਤੇ ਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿੰਨੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਹ ਲਗਭਗ ਕਿੰਨੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ? 13 ਦੇਸ਼ ਨੇ। 13 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਇਕਵੇਟਰ ਹੈ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ? ਕੋਲੰਬੀਆ ਹੈ, ਇਕਵਾਡੋਰ ਹੈ, ਸਾਓ ਟੋਮ ਹੈ, ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਹੈ, ਗੈਬਨ ਹੈ, ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਟਿਕ ਰਿਪਬਲਿਕ ਆਫ ਕੋਂਗੋ ਹੈ, ਕੀਨੀਆ ਹੈ, ਮਾਲਦੀਵਸ ਹੈ, ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਹੈ, ਸੋਮਾਲੀਆ ਹੈ, ਕਿਰੀਬਿਤੀ ਹੈ, ਕਿਰੀਬਾਤੀ ਹੈ, ਯੁਗਾਂਡਾ ਹੈ ਤੇ ਰਿਪਬਲਿਕ ਆਫ ਕੋਂਗੋ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ 13 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਕੇ ਕਿਹੜੀ ਰੇਖਾ ਲੰਘਦੀ ਹੈ? ਇਕੁਏਟਰ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਇਕੁਏਟਰ ਕਿੰਨੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ? 13 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖ। ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿਹੜੀ ਰਿਵਰ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਨਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਨੂੰ 2 ਵਾਰ ਕੱਟਦੀ ਹੈ? ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਦੀ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਣਾ ਯਾਦ, ਕੋਂਗੋ ਰਿਵਰ। ਕੋਂਗੋ ਨਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ 2 ਵਾਰ, ਕੋਂਗੋ ਰਿਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਫਰੀਕਾ ਮਹਾਂਦੀਪ ਦੀ, ਕੋਂਗੋ ਰਿਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਨੂੰ 2 ਵਾਰ ਕੱਟਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜੇ 13 ਦੇਸ਼ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਣੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਆਉਣਾ ਕੀਨੀਆ ਹੈ, ਮੈਕਸੀਕੋ ਹੈ, ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਹੈ ਕਿ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਕਵੇਟਰ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ। ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇਕਵੇਟਰ ਹੈ, ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ, ਉਹ ਮੈਕਸੀਕੋ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ, ਕੀਨੀਆ 'ਚ ਵੀ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ 'ਚੋਂ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ। ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਪਰੀਕੋਨ ਵੀ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਤੇ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਵੀ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਰੇਖਾਵਾਂ ਲੰਘਦੀ। ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮਕਰ ਰੇਖਾ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਹੋ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ? ਉਹ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਵੀ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਤੇ ਮਕਰ ਰੇਖਾ ਵੀ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਪਰੀਕੋਨ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਮਕਰ ਰੇਖਾ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਲੰਘਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕੋਂਗੋ ਰਿਵਰ ਹੈ ਉਹ 2 ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਭੂਮਧ ਰੇਖਾ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਅਫਰੀਕਾ ਮਹਾਂਦੀਪ ਦੀ ਕੋਂਗੋ ਰਿਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 2 ਵਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕੱਟ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖ। ਤਾਂ ਨੈਕਸਟ ਹੈ ਨਕਸ਼ੇ ਅਤੇ ਗਲੋਬ ਤੇ ਮਿਲੀਆਂ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸੈਕਟਿੰਗ ਰੇਖਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭੂਗੋਲਿਕ ਲਾਈਨ ਨੈਟਵਰਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜੋਗ੍ਰਾਫੀਕਲ ਲਾਈਨ ਨੈਟਵਰਕ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਤਾਂ ਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ 59 ਡਿਗਰੀ ਨੌਰਥ ਅਕਸ਼ਾਂਸ਼ ਕਿਸੇ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸੀਮਾਬੱਧ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਦੇਸ਼ ਨੇ, ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਬਾਉਂਡਰੀ ਵੀ ਨਿਰਧਾਰਤ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਬਾਉਂਡਰੀਜ਼ ਨੇ, 2 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਬਾਰਡਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਿਰਧਾਰਤ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ 59 ਡਿਗਰੀ ਅਕਸਰ ਹੀ ਸਾਨੂੰ 49 ਡਿਗਰੀ ਨੌਰਥ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਕਿਸਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਸੀਮਾਬੱਧ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਅਕਸਰ ਹੀ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਹੈ ਜੀ ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਡਰ ਹੈ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਹੈ, ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 49 ਡਿਗਰੀ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਜਾਂ 59 ਡਿਗਰੀ ਪੈਰਲਰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ, ਪੈਰਲਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਲੈਟੀਟਿਊਡ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਪੈਰਲਰ ਰੇਖਾਵਾਂ ਖਿੱਚੀਆਂ ਜੀ। ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਂਸਰ ਹੋ ਜੂਗਾ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡੀ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਹੀ ਹੋ ਜੂ। ਲਾਸਟ ਦੇ ਮਕਰ ਰੇਖਾ ਦੱਖਣੀ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਹੇਠਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਦੀ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਸਾਊਥ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਦੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਪ ਪੂਰਾ ਕਿ 10 ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਟ੍ਰੋਪਿਕ ਆਫ ਕੈਪਰੀਕੋਨ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਕਰ ਰੇਖਾ ਲੰਘਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੱਖਣੀ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਹੇਠ ਲਿਖੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਹੈ? ਚਿੱਲੀ ਹੈ, ਪੈਰਾਗੁਏ ਹੈ, ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ ਹੈ। ਚਿੱਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਪੈਰਾਗੁਏ 'ਚ ਲੰਘਦੀ ਹੈ, ਬ੍ਰਾਜ਼ੀਲ 'ਚ ਲੰਘਦੀ ਹੈ ਤੇ ਬੋਲੀਵੀਆ 'ਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ, ਬੋਲੀਵੀਆ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਕੰਟਰੀ ਹੈ? ਬੋਲੀਵੀਆ ਹੈ ਸਾਊਥ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦਾ ਕੰਟਰੀ, ਤਾਂ ਬੋਲੀਵੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੀ।